अगर आपको नाक की एलर्जी का मसला है, यानी आपको छींकों का मसला है, आपकी आंखों में बहुत ज़्यादा पानी आता है और सुबह उठते ही किसी दिन आपको बहुत ज़्यादा छींकें आने लगती हैं और मुतवातर ये हो रहा है, तो रुक जाएं। अपने बेड को देखें, अपने पिलो को देखें, अपनी बेडशीट को देखें। क्यों? क्योंकि इसे कहते हैं एलर्जिक रेनाइटिस और ये होता है ट्रिगर। यानी आपके बेड पे, आपके कपड़ों पे, आपके पिलो पे कोई डस्ट माइट है जिसकी वजह से वो ट्रिगर हुआ है। तो आप अपने पिलो के कवर को चेंज कर लें या बेडिंग जो आपकी उसको बेहतर कर लें। हाइजीन अगर आप अपनी ठीक करेंगे तो ये ठीक होगा। क्या क्या एहतियाती तदाबीर आपको करनी है और किस तरह आपको इसका ख्याल रखना है, वो मैंने कमेंट बॉक्स में लिख दिया है, पढ़ लें। बहुत शुक्रिया।